लोडिंग कर रहा है ऐसे ही हो रहा है। धुपवा में पूरा साफ नहीं आ रहा है। सर ये जो बजट पास हुआ रेलवे लाइन का कितना बजट आया तब आप लोग को मिला सर रेलवे लाइन जो है बिहटा से औरंगाबाद? इस बार की जो बजट आई उसमें मात्र जहां 3500 करोड़ की बजट थी वहां मात्र 20 करोड़ रुपए की राशि दी गई है। इस तरह से केंद्र सरकार हम लोगों के साथ दुर्व्यवहार कर रही है। आज से रेल परियोजना की लड़ाई नहीं हो रही है। आज 1980 से ही कर्णदेव वर्मा जी के समय से संशोधन किया जा रहा है। उस टाइम से ही हम लोगों ने बिहटा में रेल पटरी भी जाम किया था 5 घंटों तक। जंतर मंतर पर भी हम लोग 3 दिनों अनशन किया गया था और अभी हाल में ही पालीगंज में भी अनशन किया गया था। रेलवे अधिकारी भी आए थे। उन्होंने बोला था कि इस बार हम लोग रिपोर्ट बनाकर भेजेंगे और रिपोर्ट बना के भेजने के बावजूद भी मतलब 20 करोड़ की राशि दी गई है। हर बार जुमलाबाजी की जाती है। कभी कहा जाता है कि प्रधानमंत्री जी मतलब शिलान्यास करेंगे, कभी रेल मंत्री शिलान्यास करेंगे, कभी सुशील मोदी जी बोलते हैं, लेकिन सारे के सारे अफवाह उड़ाते हैं, चुनावी मुद्दा बनाते हैं और चुनावी में आकर जनता को गुमराह करके चले जाते हैं। लेकिन सिर्फ ये बिहटा से औरंगाबाद के क्षेत्र की जनता के साथ ये लोग सिर्फ धोखाबाजी कर रहे हैं और ये लोग वोट लेने का काम करते हैं, विकास की बात नहीं करते हैं। सिर्फ ये विकास की बात करते हैं, लेकिन विकास क्या हो रही है? 4 एनडीए हैं, 4 जिला जोड़ती है ये रेल परियोजना। बिहटा से जो औरंगाबाद के क्षेत्र की जो जनता है इसमें पटना जिला हो गया, औरंगाबाद हो गया, अरवल जिला हो गया, जहानाबाद जिला हो गया और चारों के चारों इस क्षेत्र से 4 सांसद एनडीए की ही हैं। लेकिन किसी भी को ये परवाह नहीं है कि रेल परियोजना हो कि नहीं हो। 1980 से चली आ रही है, लेकिन किसी को इस पे ध्यान बिल्कुल भी नहीं है। लेकिन मैं बता देना चाहता हूँ उन लोगों को कि मैं चरणबद्ध आंदोलन फिर से करूँगा। मैं हारने वाला नहीं हूँ। इस योजना के लिए अपनी जान भी देना होगा तो अपनी जान भी दूंगा, क्योंकि ये मेरे क्षेत्र की जनता की विकास का मामला है। अगर ये क्षेत्र में विकास होती है तो बेरोजगारी भी खत्म होगी। लेकिन लोग कहते हैं कि नक्सलवाद एरिया है, तो क्या नक्सलवाद एरिया के लिए ये लोग नहीं चाहते कि विकास हो? सरकारें कहती है कि स्पेशल पैकेज भी चलाते हैं। जब नीतीश जी रेल मंत्री थे तो उन्होंने अरवल में रेलवे टिकट आरक्षण टिकट काउंटर खोलने का काम किया, लेकिन अब क्यों नहीं बोलते हैं जबकि एनडीए में ही सारे लोग हैं? इस तरह से सारे के सारे मिले हुए हैं। ये नहीं चाहते कि विकास हो, सिर्फ हम लोगों को बरगलाने का काम करते हैं। ये लोग मरो क्या करो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। ये लोगों को गद्दी मिलना चाहिए, बस यही लोग बस ये काम है। सर हर साल बजट आता है, बजट में रेलवे लाइन कुछ दिया जाता है, ऐसा क्यों? ये लोग सिर्फ फॉर्मेलिटी निभा रहे हैं। ये रेल परियोजना ये लोग शुरू कराना ही नहीं चाहते हैं। कि जब तक हम लोग हर बार पिछले बार 25 करोड़ मिली थी, इस बार 20 करोड़ मिली है और इस तरह से बार बार होते रहेगी तो अगले बार 15 करोड़ 10 करोड़, अगले बार फिर 0 हो जाएगा। इस तरह से अब हम लोगों की जो न्यू पीढ़ी है हम लोग कर रहे हैं। हमको लगता है कि हम लोग ही बुढ़े हो जाएंगे तब तक ही नहीं होगा। आप कैलकुलेशन कर लीजिए कि 20 करोड़ अगर हर बजट में दिया जाए तो 3500 करोड़ की बजट है, कितने सालें लगेगी? ऐसे तो लगता है कि 50 साल में भी पूरा नहीं होने वाला है। सारे के सारे चले भी जाएंगे। किसकी सरकार आए क्या नहीं आए, हमको तो लगता है कि परियोजना राजनीतिक दांव पेच में फंसा हुआ है, इसलिए ये लोग योजना को करना नहीं चाहते हैं। सर क्या सर लालू जी सपना था जो जिन्होंने देखा था उनसे सपना उनका अधूरा रह जाएगा? बिल्कुल अधूरा नहीं रहेगा। जो लालू जी ने शिलान्यास किया था उस शिलान्यास से जो रेल परियोजना का किया है वो जरूर पूरा होगा और हम लोग चाहेंगे इस परियोजना को पूरा करने के लिए जितनी भी कोशिश किया जाए, जहाँ भी जाना होगा मैं उसके लिए करूँगा। जान भी देना होगा, जान भी दूंगा, लेकिन योजना को हम लोग जरूर चालू कराएंगे। इसके लिए हम लोग को जो भी गुजरना पड़ेगा हम लोग करेंगे। क्या पूरा विश्वास है कि सफल हो पाए? बिल्कुल, हमें पूरा विश्वास है कि योजना के लिए हम लोग जरूर सफल होंगे। जब एक कहावत है कि जब मानव जब जोर लगाता है पत्थर भी पानी बन जाता है। मानव से बढ़कर कोई चीज़ नहीं है। जो भी प्रयास आदमी करता है, जो दृढ़ संकल्प आदमी ले लेता है वो चीज़ होता ही है। और ये बिहटा से औरंगाबाद क्षेत्र की जनता इस परियोजना के साथ है बिल्कुल। और हम आगे चलकर भी आगे चलकर रोड बिहटा से औरंगाबाद तक रोड भी जाम करने का कार्यक्रम करेंगे अगर ये लोग नहीं सुनेंगे तो। और आंदोलन जहां तक भी होगा, जिस तरह से भी होगा, हम लोग आंदोलन करेंगे और ये परियोजना को शुरू कराकर ही दम लेंगे। चंदन कुमार वर्मा, बिहटा औरंगाबाद रेलवे संघर्ष समिति संयोजक मंडल।
पालीगंज।